First of all, thank you, Charlasan, for inviting me to this wonderful synergy meet. I think that SGT is doing a great job, and the special credit goes to the management of the institute, the faculty members, and the intent to rope in everybody to make a difference in the society. When I was coming, I was seeing the quote in your hall by Guru Rabindranath Tagore, that everything comes to us that belongs to us if we create the capacity to receive it. तो अगर हम अपनी पात्रता बढ़ा सकें तो जो हमें मिलना है जीवन में वो मिल ही जाएगा. And I think that SGT University over the years has definitely and continuously improved its patrata, its capacity to create better students, to create a better curriculum. And I was only saying ke chikitsak aur shikshak dono hi bahut hi param adarniya hai hamare samaj mein, aur SGT mein to chikitsak bhi hain aur shikshak bhi hain, aur dono ka samnvay jo hai wo nischay hi ek bahut hi maayne wala kaam is samaj ke liye kar raha hai. This university has been named after our 10th Guru, Shri Guru Gobind Singh Ji, and he is also referred as a Sant Sipahi who had made great sacrifices on personal levels, on family level, to this nation, to revoke the society from the atrocities of the rulers of the time. And I was also seeing that when I was seeing the present that was given and the punchline that is there, nischay kar apni jeet karo, and I was thinking that the most popular shabd or quote of Guru Gobind Singh Ji had been that de shiva var mohe shubh karmante kabhu na taro. And this is the most famous quote which ended like nischay kar apni jeet karo, and that is the spiritual thinkage, a spiritual understanding on which the foundation of this university has been laid. And I think that the university, through the inputs which it will provide to the students, will definitely make a very big difference to their lives and to the society. I was also thinking that while I was coming, I was talking to Rajneesh ji that this is a whole business of human beings. We get inputs is human beings, students. Throughput is being provided by human beings. Shikshak hain jo unme throughputs dal rahe hain, gyan dal rahe hain, skill dal rahe hain. And then the output has to go and live a life and travel in their own journey of life. So I only have to say to the students that please take advantage of the time and the resources which are being spent on you. I always keep on telling people that duniya mein koi aise mata pita nahi hain jo apne bachchon ke liye apni zaruraton ki qurbaniyan nahi dete. तो मैं हमेशा ये कहता हूँ कि आपके भी माता पिता ने शायद अपने मन को मार के, अपनी कई ज़रूरतों को मार के आपको यहाँ भेजा होगा कि आप शिक्षा ग्रहण करें और आपका जीवन जो है वो सुखमय हो और आपकी जीवन यात्रा सुखद हो. तो इस समय का सदुपयोग कीजिए, फोकस्ड रहिए कि ये जो अभी आपका वर्तमान समय है इसकी ज़रूरत क्या है, और आपके ऊपर जो संसाधन आपके परिवार द्वारा लगाए जा रहे हैं क्या आप उनका सही उपयोग करके अपने जीवन को उत्कृष्टता की ओर ले जाने का प्रयास कर रहे हैं या नहीं. केवल समय को गवाइएगा तो ये तो टाइम इज़ ए पेरिशेबल कमोडिटी, वो तो वापस आनी नहीं है. और एक वक्त बीत जाने के बाद जो मौका है वो भी शायद दोबारा नहीं आएगा. So I have a very humble request to all of you that please
try to make the best usage of the facilities that you get, the values which such great faculty setup provides you, the beliefs which they are trying to set you. Believe in yourself. मैं लोगों को हमेशा कहता हूँ अपने आप पर भरोसा रखो. जो आप हो, you are the best creation of the Lord. अगर आपकी ज़रूरत इस दुनिया में नहीं होती तो शायद आप यहाँ नहीं होते. आपकी ज़रूरत इस परिवार को नहीं होती तो आप यहाँ नहीं होते. और आपको दूसरों की नकल करने की ज़रूरत नहीं है. आप खुद अपने आप में संपूर्ण हैं. तो वट एवर यू हैव, बिलीव इन योर सेल्फ, बी नेचुरल, डोंट ट्राई टू अननेसेसरली कॉपी अदर्स. दूसरों को ज़बरदस्ती अपने ऊपर थोपने की कोशिश मत करें और एक खुले मन से चीज़ों को सीखने की कोशिश करें. वो आपको जीवन में बहुत आगे ले जाएगा. मैं आपको ये भी कहना चाहता हूँ कि समथिंग लाइक ह्यूमिलिटी इज़ समथिंग विच विल टेक यू एंड गिव यू विंग्स इन लाइफ. कई बार लोग अगर जीवन में कुछ पोजीशंस मिल जाएं तो अहंकार से बहुत ग्रस्त हो जाते हैं. मैं माननीय मुख्य अतिथि के साथ आ रहा था, उनकी सज्जनता और सहजता देख रहा था. वो बोल रहे थे, देखिए भाई, हम तो कार्यकर्ता ही हैं अभी भी, और हम तो ये देखते हैं कि हमें ऑब्जर्व क्या करना है और सीखना क्या है. एज लॉन्ग एज यू आर हम्बल एंड यू प्रिजर्व दैट माइंडसेट ऑफ लर्निंग, दैट इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट. जब तक सीखने की इच्छा अंदर में व्याप्त रहेगी, तब तक आपकी यात्रा जो है हमेशा आपको एक नएपन का आभास कराएगी और आप जीवन में निरंतरता और एक खुशी के आनंद से समाए रहेंगे. मैं तो ये सोच रहा था, जैसे ये यूनिवर्सिटी गुरु गोविंद सिंह जी के नाम पर बनाई गई, बहुत बड़ी स्पिरिचुअल पर्सनालिटी थे, महान व्यक्ति थे. अब जो महान होता है उस समय लोग उसके आगे पीछे घूमते भी हैं और उसको हर तरह का दर्जा देते हैं. तो उनको भी लोग कहते थे, आप तो ईश्वर ही हैं. तो उन्होंने एक शब्द कहा था, मैं हूँ परम पुरख का दासा, देखन आयो जगत तमाशा, जे मोको परमेश्वर उचरे ते सब नरक कुंज में भरी. मैं तो ईश्वर का दास हूँ. तो हम जीवन के जिस पद को भी ग्रहण किए हुए हों, वो सारे समय के साथ चले जाने हैं. तो जो वक्त आपके हाथ में है, एक शिक्षक के तौर पर या विद्यार्थी के तौर पर या एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर, अपनी भूमिका के प्रति बिल्कुल ईमानदार रहिए और कोशिश कीजिए कि जो समय आपके हाथ में है उसका सदुपयोग करके और बिल्कुल ही सहजता के साथ जो दिया जा सकता है जिस जीवन यात्रा के दौरान, वो दे करके आप अपने गंतव्य स्थान की ओर प्रस्थान करेंगे. दूसरा एक चीज़ और, मैं जैसे आ रहे थे तो मुकुल जी कह रहे थे कि भाई अगली बार जब आप लोग ये फेस्ट करेंगे ना, तो मुझे पहली ही मीटिंग में बुला लीजिएगा. जो आपकी जो कोर कमेटी होगी, मैं उनके साथ बैठ करके इसकी संरचना को और इसको और कैसे और प्रभावी बनाया जा सकता है, शुरू से ही उसके साथ जुड़ करके उस दिशा में काम करने की आपके साथ कोशिश करूँगा. और बोले कि वो कई चीज़ें होती हैं ना जो ऊपर से नज़र नहीं आती हैं. तो मैं बैठा बैठा सोच रहा था कि हम वो नहीं होते जो हम दिखाते हैं, हम असल में तो वो होते हैं जो हम छुपाते हैं. तो और सुधार कहाँ पे है? जिन चीज़ों को हम छुपाना चाहते हैं, चाहे वो व्यक्तिगत ज़िंदगी हो चाहे वो सामाजिक ज़िंदगी हो, अगर हम उनका खुल के सामना करें और स्वीकार करें. कोई भी तो संपूर्ण नहीं है. जिस दिन आदमी संपूर्ण हो जाता है, हम लोग बोलते हैं पूरा हो गया, चल अब तेरा काम हो गया, चल, है ना. तो ये तो तस्वीर है जिसमें जीवन की यात्रा के दौरान आपको रंग भरते जाना है और जहाँ तक हो सके दिखावे से बच करके, खुली आँखों से दुनिया को देख करके, जो आपकी क्षमता है उसके तहत आप जो योगदान दे सकते हैं वो करते जाना है. अब मुझसे कहा गया था कि मैं इनको पिछली एक आध बार जब मैं आया हूँ तो मैंने कहा था कि हम लोग आपसे कनेक्टेड होंगे और हम लोग यहाँ पे कुछ सेंटर फॉर एक्सलेंस क्रिएट करेंगे. तो आई रीअश्योर यू डैट वी विल क्रिएट ए ऑटोमोबाइल सेंटर ऑफ एक्सलेंस इन दिस यूनिवर्सिटी कैंपस. बट नॉर्मली आई व्हेन आई से सच थिंग्स आई ऑलवेज पुट ए डेट टू इट कि बाई सच एंड सच डेट इट विल बी ओवर.
बट दिस टाइम आई एम नॉट इन ए पोजिशन टू पुट द डेट, क्योंकि अब ये दिवाली की सेल अगर उठेगी तो मैं आपको डेट भी बता दूंगा, नहीं उठेगी तो ये ठीक है जी। बस एक चूँकि रिजवान भाई ने लास्ट में शेर बोल दिया था तो मेरे को भी थोड़ी इंस्पिरेशन हो रही है कि मैं भी कुछ बोलूं, तो मैं ये कहूँगा कि रात के अंधियारे में ना काम कोई ऐसा करो चेहरा जो छुपाना पड़े दिन के उजियारे में। और दिन के उजियारे में ना काम कोई ऐसा करो कि नींद तुम्हें आए नहीं रात के अंधियारे में। धन्यवाद।